हेलो दोस्तों, आज हम एक नए टॉपिक पर बात करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि हमारा जो सीपीयू है वह जब पुराना होता है तो उसमें से बहुत ज़्यादा ही आवाज़ आने लगता है और उसे सुधार लिया जाता है ठोक पीट के। लेकिन कई बार ये परमानेंट आवाज़ बना ही रहता है, तो उसे ठीक कैसे करें, परमानेंट सोल्यूशन क्या है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सीपीयू है, उसमें ऊपर की ओर 2 नट लगे हुए हैं। उन 2 नटों को खोल लेना है और खोलने के बाद जो आपका एसएमपीएस है, इसमें देखिए ये 4 नट लगे हुए हैं। इन नटों को आपको खोल लेना है। नट को खोल लेने के बाद इसे आप बाहर कर लीजिए। ध्यान रहे कि आपका जो सीपीयू है वो प्लग से निकला हुआ हो, वरना करंट लग सकता है। उसके बाद आप चारों नट खोल लीजिए एसएमपीएस का और उसके बाद उसे बाहर निकालिए। देखिए इनमें भी ऐसे ही 4 नट लगे हुए हैं। इन चारों नटों को आपको खोल लेना है। खोलने के बाद कुछ इस प्रकार का आपको दिखाई देगा। उसके बाद ये देखिए फ़ैन के नट हैं। इन फ़ैन के नटों को खोल लेना है सावधानी से। खोल लेने के बाद आपको फ़ैन बाहर कर लेना है और फ़ैन के ऊपर जो ये स्टिकर लगा हुआ है, इस स्टिकर को आराम से निकालिए। देखिएगा उसके ऊपर एक छोटी सी प्लास्टिक है। उस प्लास्टिक को जैसे ही आप हटाएंगे तो आपको अंदर की मोटर दिखाई देने लगेगी। आपको वहाँ पे थोड़ा बहुत ऑयल डालना है, ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 बूंद, उससे ज़्यादा नहीं, वरना ऑयल जो है वो अंदर मोटर के चला जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए आपको 3 से 4 बूंद ही डालना है। उसके बाद आपको उसे पैक करना है और सेट करना है। जैसे उसमें स्टिकर वापस लगा दीजिए और जैसे आप पहले खोले हुए थे फ़ैन को, उसी तरह फिर से सेट करके और नट टाइट कर दीजिए। और ध्यान रहे आपके जो एसएमपीएस से साइड से तार निकली हुई हैं, वायर जो गई हुई हैं मदरबोर्ड के लिए, उसे अच्छे से पहले सेट कर लें। उसके बाद ही उसका ढक्कन सेट करें, नहीं तो कई बार क्या होता है कि इसकी जो वायर है वो कट जाती है। उसके बाद आप ढक्कन लगाइए और ढक्कन में भी देखिएगा उसमें सेट करना पड़ता है, खांचे बने होते हैं, उनको सेट कर लिए इस प्रकार से, वरना बाहर हो जाएगा तो सेट नहीं होगा। जब आपका सब कुछ सेट हो जाए तो इस तरह से आप उनमें नट कस दीजिए। पहले जैसे लगा हुआ था वैसे ही उसे सेट कर दीजिए। ध्यान रहे आपके प्रोसेसर के ऊपर जो फ़ैन लगा हुआ है उसे खोलने की कोशिश मत करिए। उसके ऊपर जो स्टिकर लगा हुआ है उसे आप रिमूव करेंगे तो उसमें आप ऑयल नहीं डाल सकते, क्योंकि उसके ऊपर एक किट लगा होता है जो कि ऑयल नहीं डाला जा सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों के साथ इसे शेयर करना ना भूलें।